या रैपिडो बुक कइले बड़ा सा। हाँ। ओटीपी बताइबो। 85। हाँ हाँ मतलब ओइजा कहाँ चल गिला साफ मर्द बानरे बड़ा का। ओटीपी बतावा ना। लिखो। मतलब है ना वो लास्ट वाला दुगो अंक बतावा। 12। चलो बैठो। मर्दवा ओइजा कहता नहीं नीचे बैठो। मर्दवा ओइजा कहाँ बैठो तारा सीट पर बैठो। मर्दवा कोनो तू हमार गर्लफ्रेंड है कैसे बैठो तारा पीछे बैठो। आ, मर्दवा साफ लड़ छोटे हवा का घूम घूम के बैठो। अब लेकर बहन से 10-12 आदमी के ले गई रहती।